إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق ذبح ہے جو تمام جہان کو بنانے والا اس کو پالنے والا ہے درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر احسان ہے کہ اس نے ہم کو یہاں اس عید کے موقع پر جمع کیا اور ہم اس اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، اس لیے صبح اٹھ کے ہم نے کوئی کام نہیں کیا اور صرف اس کی پاکی، اس کی ہم اس کی ثنا بیان کرنے کے لیے ہم یہاں پر آ کر اس کے بارگاہ میں کھڑے ہوئے ہیں، اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو رمضان کا مہینہ عطا کیا اور اس کی نیکیاں کمانے کے ہمارے لیے ایک ذریعہ بنایا اور ہم نے اس نیکیاں اس سے کمائی، اور یہ رمضان اس نے اپنے قریب لانے کے لیے، اس کا قرب پانے کے لیے ہم کو دیا، اور اس کے اندر ہم نے عبادتیں کی، ہم نے نمازیں پڑھی، قرآن کی تلاوتیں کی، اور تمام جو ذکر اذکار اور جتنی خدمات دین کی ہو سکتی تھی ہم نے اس کو ادا کیا۔ یہ ایک ایک کر کے یہ دن، یہ رمضان آیا، ایک رمضان، دو رمضان، پھر اس کے بعد ایک عشرہ پورا نکل گیا، پھر دوسرا عشرہ بھی آیا اور تیسرا عشرہ بھی آج جو ہے نکل گیا، جو اس رمضان کے اندر پا کر اس کو اپنی زندگی جس نے تبدیل کر لی اور اس کی رحمتیں، برکتیں، مغفرت سے جس نے فائدہ اٹھا لیا، تو اصل تو ہے کہ اس نے رمضان کا فائدہ اٹھا لیا اور رمضان کا جو مقصد تھا وہ اس نے پا لیا۔ اور ایسے ہی لوگوں کو، جو لوگ اللہ کے کہے مطابق رمضان گزارتے ہیں، اپنی زندگی گزارتے ہیں، اللہ قرآن میں ان کو ایک نام اللہ نے قرآن میں دیا ہے، سعادت۔ سعادت ایک بڑی، یعنی ایک بڑی ہدایت ہے۔ سعادت یہ ہر کسی کو نہیں ملتی ہے۔ سعادت قرآن کے اندر اللہ نے اس کے تعلق سے فرمایا، امل لجین سعیدو فی جنہ، کہ رہے وہ لوگ جنہوں نے سعادت پائی وہ جنتی ہیں، خالدین فیہا، اور ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے۔ فمل لجین شقو کافی نار، کہ جو شقی رہے، جو رہے وہ لوگ جو شقی ہیں، جنہوں نے ہدایت کو نہ مانا، جو شقاوت اختیار کرتے ہیں، اور یہ لوگ ہیں، یہ جو ہے جہنم والے ہیں، جنہوں نے اپنے آپ کو نہ سدھارا تو یہ جہنم جانے والے ہیں۔ یعنی سعادت یعنی جنتی، اور شقی یعنی کہ وہ آج جہنمی، شقاوت جہنم لے جاتی ہے اور سعادت یہ جو ہے جنت کی بھائی سے جنت لے جاتی ہے۔ تو سعادت ملنا، اور سعادت اسے کہتے ہیں کہ اللہ ہدایت دے اور ہدایت کے موقع عطا کرے اور عبادت کے موقع عطا کرے، تو اس کے اندر کوئی ٹیڑھ، کوئی کزی وہ نہ پائے اور صرف وہ اس میں استقامت سے رہے، اور یہ بڑی سعادت ہے، یعنی تقوی کے طور پر اپنی زندگی کو وہ گزارے۔ سعادت کیا ہے کہ اچھے، سعادت یہ نہیں ہے کہ صرف جو وقتی طور پر کوئی کام کر لیا جائے، سعادت یہ ہے کہ اس کا پورا فائدہ اٹھایا جائے، وقتی طور پر نہ ہو کہ وقتی طور پر ایک ہدایت اس کے پاس میں آ گئی، اس نے اس کو پا لیا، موقع ملا، اس نے نماز کو پڑھ لیا، اچھے اپنے اخلاق اس نے بنا لیے، اور جو ہے رمضان کے اندر اس نے چند جو ہے اذکار کر لیے، اور اس کے بعد اس ہدایت کو انہیں ٹھکرا دیا، اس کے بعد اس ہدایت کو اس نے اپنایا نہیں اور اس کو قائم دائم نہیں رکھا۔ تو سعادت وہ ہے کہ ان چیزوں کو قائم اور دائم رکھے، جو رمضان میں اس نے عبادتیں کی ہیں۔ تو جو شقی ہے وہ جہنم میں جانے والا ہے، اور سعادت جو انسان کو جنت میں لے جانے والی ہے۔ یعنی عام طور پر جانے تو سعادت کیا، یعنی خوش خبری اور خوش قسمتی، عام طور پر اردو میں ہم کہیں گے۔
शकी क्या, ये बदबख्ती इंसान की बदकिस्मती। खुशकिस्मत क्या कि अल्लाह जिसको हिदायत दे और उसको सही तरीके से उसका फायदा उठा ले, और बदबख्ती ये है कि अल्लाह उसको हिदायत के मौके दे, रहमत उसको दे, लेकिन उसके बाद भी वो उसको ठुकरा दे और खुद अपने पैरों से उसमें ठोकर मार दे, तो ये शकी हुआ। तो यही हम देखते हैं कि रमजान तो वक्ती तौर पर तो हम उसका फायदा उठा लेते हैं, वक्ती तौर पर एक महीने के लिए हम परहेजगार मुत्तकी हो जाते हैं, वक्ती तौर पर हम नमाजों की पाबंदी कर देते हैं, वक्ती तौर पर जिक्र असकार की पाबंदी कर देते हैं, वक्ती तौर पर हम जो है कुरान की तिलावत तो कर देते हैं। सआदत किसको, जो 11 महीने तक इसको जो मुकम्मल करता है उसको भी जो है कामयाब करता है कि जैसा इसके अंदर था और ऐसा वो करता है, और अगर उसको छोड़ देता है तो यही जो उसकी बदकिस्मती और बदबख्ती है उसकी कि रमजान के बाद वो उसको छोड़ दे। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि नबी इनको पुकारो या ना पुकारो, क्यों? ऐसे लोग जो रमजान के बाद क्या होता है कि रमजान जैसे ही शुरू हुआ तो वो लोग आ जाते हैं, रमजान शुरू होता है तो जैसे ही चांद दिखता है तो तरावी से मस्जिद पुर, सफों में जगह नहीं है, लेकिन जैसे ही जो है उसके बाद रमजान चला जाएगा तो वहीं लोग नहीं दिखेंगे। तो उनके ताल्लुक से अल्लाह ने भी क्या फरमाया कि नबी तुम इनको पुकारो या ना पुकारो, इनको पुकारना ना पुकारना बराबर है, क्या उसके बाद सिर्फ रमजान में अजान दी जाती है, उसके बाद अजान नहीं दी जाती? अजान तो उसके बाद भी दी जाती है, लेकिन उस रमजान की अजान में वो दौड़ा चला आता है और उसके बाद जो अजान दी जाती है उसको सुनाई नहीं देता, उसको याद ही नहीं आती, क्यों? तो उसकी हालत यह है कि नबी इनको पुकारो ना पुकारो ये दोनों बराबर है, क्यों? जानवर कि जानवर है, क्यों जानवर है? क्योंकि जानवर सुनता तो है, ऐसा नहीं कि नहीं सुनते, बहरे नहीं हो गए, ये सुनते तो हैं, लेकिन जैसा जानवर भी सुनता है लेकिन समझता नहीं है, तो इस तरह की वो हालत हो जाती है कि ये भी सुनते हैं लेकिन समझते नहीं, रमजान के बाद में ये हालत हो जाता है। और अल्लाह ने और फरमाया कुरान के अंदर सुमयुन बुकमुन उमयुन, कि ये जो बहरे है गूंगे हैं अंधे हैं बस ये जानते नहीं, क्यों? बेवकूफ है, कम अकल है, इनको अकल नहीं है, क्योंकि इनको सिर्फ रमजान में सुनाई दिया, उसके बाद इनको सुनाई नहीं देता, उसके बाद सुनाई नहीं देता। तो क्योंकि बदबख्ती यही है, क्यों? अबू जहल सामने था लेकिन बदबख्ती उसकी कि नबी पुकारे, रसूल पुकारे, उसको सुनाई ना दे, तो ये बदबख्ती उसकी बदकिस्मती है कि नबी खुद पुकारे लेकिन वो हिदायत उसके पास में नहीं, नहीं आए वो हिदायत। तो ये है कि वो आदमी सुनने के बाद क्या हो गया, अबू जहल बन गया। तो क्या हम नहीं सुनते तो हम अपने आप को किस कैटेगरी में रखेंगे कि हम सुनते नहीं, सिर्फ रमजान में हम सुनते हैं, बाद में क्यों नहीं हम सुनते? और अल्लाह ने क्या फरमाया कुरान के अंदर ताल्लुक से कि क्या करते हैं, खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, कि इनके दिलों के अंदर अल्लाह ने मोहर लगा दी है, क्यों? इनको सुनाई नहीं देता, उसके बाद सिर्फ वक्ती तौर पर इनको सुनाई देता है। वह अला समहिम, इनके कानों पर मोहर लगा दी है। वह अला अफसारहिम गिसावा, और इनके आंखों के सामने पर्दा पड़ गया, अब इनको दिखता ही नहीं मस्जिद का दरवाजा कौन सा है, अब इनको नजर नहीं आता, तो इनको आंखों में पर्दा पड़ गया। लहुम अजाबुन अजीम, तो ऐसे लोगों को नबी बड़े अजाब की खुशखबरी सुना दो। तो क्या अबू जहल ने नहीं सुना तो वो जहन्नमी हो गया, तो शकी हो गया। तो हिदायत पाने के बाद अगर हम इस हिदायत को छोड़ दें, इस हिदायत को ठुकरा दें, तो हम कहाँ होंगे? कुरान में अल्लाह ने तस्किरा भी किया एक औरत का, कि एक औरत सुबह से लेकर शाम तक एक कपड़ा बुनती है, सुबह से लेकर शाम तक मेहनत करती है, कपड़ा बुनती है, और शाम को क्या करती है कि उसको पूरा तार तार कर देती है, गोया कि तुम्हारी ऐसी मिसाल है, गोया ऐसी मिसाल है कि पूरे रमजान हमने उसको बुना, पूरे रमजान हमने उसको बनाया, और जैसे ही रमजान जाए और हम उसको पूरा तार तार करके पूरे कपड़े को बिखेर दें, तो गोया जो हमारी मिसाल ऐसी जो अल्लाह ने कुरान में जो इसको फरमाया। तो ऐसा ना हो कि एक महीना इबादत कर लें और उसके बाद में फिर हम उसको छोड़ दें। एक महीने की इबादत आपने की, अब उसकी कबूल हुई कि नहीं, कैसे जानेंगे इसको कि वो इबादत आपकी कबूल हुई कि नहीं? आपने तो मेहनत की है, आपने रातों को जागा है, आपने इबादतें की हैं, कबूल कैसी होंगी? कबूल की निशानी यह है कि बंदा उसके बाद 11 महीने वो इबादत करता रहे, तो ये कबूलियत की निशानी है। अगर उसने छोड़ दिया तो खुद सोचे कि उसकी इबादत का क्या हुआ, उसकी इबादत सिर्फ एक रस्म थी, एक रस्म आई, एक महीने की रस्म थी और वो रस्म आकर जो है चली गई। तो ये है कि वो इसको अब इसकी गारंटी यही है इबादत की कि फिर उसके बाद में वो इसका फायदा उठाता रहे। तो नियत जो है सिर्फ 30 दिन की अगर किसी ने कही है कि सिर्फ 3 दिन तो करना है, भाई रमजान आ गया 30 दिन करेंगे बस, उसके बाद हम छोड़ देंगे, अगर ऐसी नियत है, और अगर उसके बाद ने उसने तमाम नमाजें पढ़ी है, उसके बाद ने उसने इबादतें की हैं, तो उसका वो फैसला खुद कर ले कि उसकी नियत ही सही नहीं है। रमजान इसलिए दिया गया कि तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डर जाओ, जो उसने बताया उसकी तुम पूरी पूरी इबादत करो। अगर आपकी नियत 30 दिन की है तो उसको खुद अपने बारे में सोच लेना चाहिए कि उसका क्या मामला होने वाला है। तो ये इबादत
कुरान की तलावत, ये सब जो हमने इसका फायदा उठाया था उसको जाया ना हो। और अल्लाह ने क्या फरमाया कि ये क्या जानते नहीं, और ये सही, ये अगर कोई आदमी ऐसी नियत कर उसने रमजान को शुरू किया तो क्या वो जानता नहीं कि अल्लाह उसके दिलों के राजों को जानता है? क्या अल्लाह नहीं जानता कि उसने किस नियत से रमजान को रखा? तो अपने रमजान को जाया करना है। अभी भी किसी ने अगर इस नियत से किया तो अपनी इसलाह कर ले और अपने आप को तब्दील कर ले, अभी भी उसके पास मौका है ताकि वो बदल जाए और उसकी इबादत जो मेहनत है उसकी कबूल, अल्लाह उसको कबूल कर ले। क्या जो है हम उसके इरादे से गाफल हैं? उसका मकसद हम उससे मकर करते हैं, क्या हम उसको धोखा दे सकते हैं? आप दिल में सोचकर अगर ये इबादत करते हैं, ये करते हैं, तो आप जो है उससे मकर नहीं कर सकते। उसे सब मालूम है, हर चीज को जानने वाला है, वो तदबीर करने वाला है, वो तकदीर लिखने वाला है, तो उससे हटके आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये जो है क्या है, सकावत। अगर इस तरह हमने किया तो सकावत है, और सकावत आई तो हिदायत को ठुकरा देता है इंसान, वो शकी बन जाता है, यानी जो हिदायत मिली उससे शकी हो जाता है। और ये सिफात जो है किसी में आ जाए तो एक बदतरीन आदमी हो जाता है, उसके अंदर ये सिफात आ जाती है जो शकी हो जाता है, यानी कि जहन्नम मुस्तहिक हो जाता है, बदबख्त हो जाता है, बदकिस्मत हो जाता है। और जो है सकावत क्या होती है, सकावत अगर इंसान दिल में रखता है तो उसको क्या होता है, वो शकावत जो फिर कसावट में तब्दील हो जाती है, उसका दिल सख्त हो जाता है, उसका दिल फिर सख्त हो जाता है। और ये दिल की जो शक्ति होती है ये इबादत के अंदर फिर उसको टिकने नहीं देती, और ये उसको जिक्र करने नहीं देती, कुरान की तलावत उसको करने नहीं देती है, और जो है अल्लाह की राह में खर्च करने नहीं देती, मस्जिद के दरवाजे सामने से निकलता उसको दिखता नहीं है। क्यों? शकी हो गया उसका दिल, बदबख्ती उसके अंदर भरा गई, बदकिस्मती ने उसको आ घेरा है, तो उसको नहीं दिखता, और उसको बाद कोई उसकी चीज नजर नहीं आती। उसके बाद जुम्मे तो आए, नहीं तो फिर अगले रमजान में फिर वो आएगा। क्यों? क्योंकि दिल शकी हो गया। तो ये नया मामला नहीं है जो आपको बता रहा हूँ, ये हर रमजान का मामला है और हमारा मामला है, नई बात नहीं है, ये हर रमजान का मामला, हर रमजान के अंदर हम आ जाते हैं तो रमजान के बाद गायब हो जाते हैं, कोई नई बात नहीं है, हर रमजान का ही मामला है। तो वही रूटीन हमारा, वही अगर रूटीन है यही है, तो आज हमारी, आज हम देखें तो ये शकावत किस वजह से, आज हम देखते हैं कि हमारे ऊपर जो हालात गुजर रहे हैं मुसलमानों के ऊपर, जो बार बार उनको सताया और हर जगह उनको मारा जा रहा है, कोई सुनवाई उनकी कहीं नहीं है। क्यों? शकावत। हिदायत आने के बाद ठुकराया उन्होंने, अपनी खुश पैरों से लात मारी, तो ये शकावत की वजह से आज हम देखते हैं कि हमारी ये शकावत की वजह से। क्यों? क्योंकि हर रमजान हम आते हैं और रस्मन इसको बनाते हैं, आदतन इसको बनाते हैं। क्यों? आदत होगी, रमजान आ गए, आदत है भाई, रमजान है 30 दिन भूखे रहने की आदत है, या रस्म है, रिवाज है, इसलिए हमको इसी आदत है। रमजान है इसलिए हमको 5 वक्त की नमाज पढ़ने की आदत है, रमजान है इसलिए हम कुरान की तिलावत करते हैं, रमजान है इसलिए हम खर्च करते हैं। क्यों? आदत पड़ गई हमको, इतने सालों से करते आ रहे हैं तो हमको आदत हो गई। और आदत नहीं, इबादतन अगर किसी ने किया तो उसका रमजान कबूल है, आदतन किसी ने किया तो उसका रमजान, तो वो खुद फैसला करे। तो कम ही लोग हैं जो इसकी अहमियत को जानते हैं, उसको समझते हैं और उसको जे, तो वक्ती तौर पर रमजानी ना बने, वक्ती तौर पर रमजानी ना बने, इसका हम फायदा उठाएं। और ये ट्रेनिंग है 1 महीने, ताकि अल्लाह की जो रहमत है, बरकत है, हिदायत है, अल्लाह ने खोल खोल कर जो बयान किए, जो खोल खोल कर जो रमजान महीने में दी, हम उसका फायदा उठाएं। और अल्लाह, और इसमें कोई शक नहीं है, अल्लाह ने खुद कुरान में फरमाया अलिफ लाम मीम जालिकल किताबु ला रैब फी, कि इसमें कोई शक नहीं है उसकी हिदायत के अंदर, उसके रहमतों के अंदर, उसकी मगफिरत के अंदर, कोई इसमें शक नहीं है। और ये सरासर हिदायत वाली किताब है, कौन क्या है, कुरान है ये, जिसके अंदर कोई शक नहीं है, इसके अंदर शिफा है, इसके अंदर शिफा है हर मर्ज की, जिसके अंदर जो मर्ज है, वो मोमिन जो रहमत है। और ये उतारा गया अल्लाह की तरफ से, क्यों उतारा गया, ताकि मोमिन इस मोमिन को इससे कामयाब कर दे। तो कामयाबी का जरिया कुरान है, और ये कुरान ये जो है क्या है, दस्तूर हयात है, यानी कानून है ये कुरान, क्या है, कानून है जिंदगी, जो हम कानून जो फॉलो करते हैं, हमको इस्तेमाल, हमको जो करना पड़ता है, तो वही ये कानून है। तो ये कानून है, सिर्फ कुरान नहीं है, तो जिंदगी में इसको नाफिज करना है, तो असल ये है, इसका मकसद ये है। तो ये फुरकान है, ये फर्क करने वाली किताब है। और इसके ताल्लुक से अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंजला अला अब्दिहिल किताब, के तमाम तारीफ अल्लाह के लिए जिसने अपने बंदे पर कुरान को उतारा, वलम यजअल लहू इवजा, के इसके अंदर कोई टेढ़ नहीं है, और ये सीधा रास्ता है, सीधी रास्ता लोगों को दिखाती है। और हमने किताब को उतारा, क्यों उतारा, ताकि तुम गौर करो, उसको तदब्बुर करो,
اس پہ غور کرو، فکر کرو، اس پہ تدبر کرو، اس کو وقت دو. بہت سی چیزیں جو انسان، یہ کیا ہے؟ یہ یاددانی ہے. قرآن کیا ہے؟ یاددانی ہے. اس کو بار بار دہرائی جانے والی چیز ہے. کن کے لیے یاددانی ہے؟ جو عقل رکھتے ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، جو پاگل نہیں ہیں، جو بیوقوف نہیں ہیں، ان کے لیے اس کے اندر یاددانی ہے. تو عقل والوں کے لیے اس کے اندر جو ہے یاددانی ہے. اور یہ ان کے لیے نہیں ہے، کن کے لیے؟ جو دنیا کے لالچی ہیں، جو جن کو صرف دنیا اور دنیا نظر آتی ہے. تو دنیا کے لالچی کے لیے اس کے اندر کچھ نہیں ہے، وہ پڑے گا اس کے اندر کچھ نہیں ملے گا. کیوں؟ کیونکہ دنیا کی لالچ اس کے اندر ہے. دنیا کے پیچھے بھاگنے والے کے لیے اس میں کچھ نہیں ہے. جو دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے، سب سے زیادہ دنیا کو ترجیح دیتا ہے، اللہ اس کے رب کو ترجیح نہیں دیتا، قرآن کو نہیں دیتا، اس کے لیے اس کے اندر کچھ نہیں ہے. تو ہدایت ان کے لیے جو قرآن کو غور کر کر پڑھتے ہیں، جو اس کے لیے وقت دیتے ہیں، جو رمضان کے اندر بھولے نہیں ہے. اگر اس کو بھلا دیا رمضان کے بعد تو ان کے لیے بھی کچھ نہیں ہے کہ صرف رمضان میں تلاوت کیا. تو یہ ان کے لیے ہے جو اس پر جو ہمیشہ جو استقامت جو ہے کرتے ہیں. تو عید کے، اب یہ عید کے دن اتنی سخت بات کیوں؟ تو بھائی، اب تو عید کے دن اتنی سخت کیوں بات؟ عید کے لیے اس دن سخت بات کیونکہ لوگ رمضان کے بعد میں یہی موقع ہوتا ہے جیسے خوشی ملی اور سب وہ بھول جاتے ہیں کہ ہم رمضان کے ہم نے کیا کیا دعائیں کی تھی. ہم نے رات کو جاگ جاگ کر کیا دعائیں کر رہے کہ اللہ ہدایت دے، ہدایت دے. وہ دے رہا ہے تو ہم بھاگ نہ جائیں. تو اس لیے عید کے دن سختی، نہیں تو کیوں خوشی کے دن جو میں کسی خوشی کو خراب کروں؟ لیکن یہ نصیحت کا دن ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے، عید کا خطبہ ان کے تعلق سے آتا ہے کہ اس طرح سے دیا کرتے تھے کہ ایسا لگتا کہ گویا ایک سپہ سالار اپنی جو ہے فوج کو کہہ رہا ہے کہ جاؤ کچھ کرو، سامنے دشمن کھڑا. سنت اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو نصیحت کا دین ہے، نصیحت ہم حاصل کریں. خوشی کے موقع تو ہم خود ڈھونڈ لیتے، کسی کو بتا نہیں پڑتا. کسی کو ضرورت ہے کہ خوشی بتائی جائے اس کو، خوشی کے موقع وہ خود ڈھونڈ لیتا ہے. تو نصیحت ہم اس سے حاصل کریں. اور یہ کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ سورہ اعراف اس کی پہلی اور دوسری آیت میں اللہ فرمائے کتاب انزل الیک، کہ یہ کتاب آپ کی طرف جو اتاری گئی ہے، فلا یکون فی صدرک حرج منہ، کہ تاکہ آپ لوگ اس سے ذریعے لوگوں کو بتا دیں اور آپ کے دل میں کوئی تنگی نہ رہے، اس لیے دیا گیا ہے تاکہ آپ بولنے میں ہچکچائیں نا. آدمی سوچتا ہے نا، میں کیسے بولوں، میرے اوپر بات آئے گی. تو اللہ نے کہہ دیا، ہم نے بھی نازل کر دیا، ہمارا نام لو، کہہ دو اللہ نے نازل کیا. اللہ نے کہا تاکہ تمہارا دل تنگ نہ ہو. تو یہی وجہ ہے کہ ہم کو اس کے لیے نصیحت کرنی پڑتی ہے. کیوں؟ اللہ نے کہا نا قرآن کے اندر، ہمیں کہا ہے کہ اس کے اندر آڑ ہے، جو لگے لوگوں کو لگے، تو ہم کو کیا آڑ ہے؟ تو اللہ نے خود قرآن میں یہ فرما دیا، لیتنجرا بھی لذکرا للمومنین، اور تاکہ آپ ڈرائیں، خبردار کریں قرآن کے ذریعے سے، اور جو ہے مومنوں کے لیے نصیحت ہے. اگر کسی کو برا لگتا ہے اس سے، تو اپنے آپ کا اصلاح کرے کہ وہ مومن ہے کہ نہیں. کیوں؟ اللہ کی نصیحت سے اس کو برا لگ رہا ہے، تو اپنے آپ کی وہ خود اصلاح کرے. اور اسی طرح سورہ عبس میں اللہ نے فرمایا کہ تم نے قرآن کو کیا سمجھا؟ یہ یاددانی ہے، اور جو ہے یاد کرنے کی چیز ہے، اور اس کے اندر یہ ریمائنڈر ہے. جس طرح موبائل میں ہوتا ہے ریمائنڈر، ہم ڈالتے ہیں کہ بھائی اس کا برتھ ڈے آ رہا ہے، اس کو یاد کر لے، اس کا ہمارا فلاں تاریخ آ رہی ہے، یہ ہمارا جو ہے تاریخ آ رہی ہے کورٹ کی، تو ہم اس میں ریمائنڈر ڈالتے ہیں، نماز کا ریمائنڈر ڈالتے ہیں. تو گویا یہ ریمائنڈر ہے، بار بار ہم کو یاد دہانی، بار بار سننا ہے، بار بار اس کو ہم جو اس کا فائدہ اٹھانا ہے. تو رسمن نہیں ہے کہ رسمن اس کو پڑھ لیا، کوئی ناول نہیں کہ اس کو ایک بار پڑھ کے چھوڑ دیا، کوئی پیپر نہیں ہے جو آپ نے ایک دن کے لیے اس کو پڑھا. اس کو جو ہے پڑھنا ہے، اور جو اس کے لیے جو ہے جو تمہارے دل میں ہے، اس پر جو ہے یہ جو ہے کیا کرتا ہے، چوٹ کرتا ہے. وہ اس کے دل پر جو دل میں ہے، جو اس کے اندر کجی ہے، جو اعمال کی اس کے اندر کوتاہی ہے، یہ اس کے اندر اس کو پڑھتا ہے تو اس پر یہ چوٹ کرتا ہے، اس کے اوپر وار کرتا ہے. تو اس کو پڑھو، یہ نہیں کہ رمضان میں اس کو رکھ دے، یہ اس کو کھولنے کو ہم تیار نہیں ہیں. اس کو پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اور یہ بہت ضروری ہے. نہیں تو یہ اگر نہیں اس کو ہم نے پڑھا، اس کو چھوڑ دیا، تو یہ بدبختی ہے ہماری، یہ ہماری بدقسمتی ہے. تو نہ تو تمہارا مال کام آنا ہے، قرآن میں اللہ نے کہیں جگہ پر کہا، اور نہ جو تمہاری اولاد کام آنا ہے، اور نہ کوئی کام آنا ہے میدان حشر کے اندر. کیا چیز کام آنی ہے؟ تو کیا کام آئے گا؟ وہی آئے گا تمہاری سعادت. سعادت کیا؟ یہ خود قسمتی کہ تم نے اللہ کے کہے مطابق زندگی کو گزارا، جو ہدایت اس نے دی تم کو، اس کا فائدہ تم نے اٹھایا. اسی طرح جو اللہ نے قرآن میں فرمایا، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، کہ جو سلیم قلب لے کر آئے گا، اللہ اس کو جنت میں ڈال دے گا. یعنی کیا؟ جو سلیم یعنی سعادت والا دل لے کر آئے گا، تو اللہ اس کو جنت نصیب کرے گا، اس کو جنت وہ دے دے گا. اور جنت بلکہ کھینچ کے لائے جائے گی ان کے سامنے، اس کو جانا بھی نہیں پڑے گا. جنت کو کھینچ کر، جنت کتنی بڑی ہے، اور اس کے سامنے کھینچ کر رکھ دی جائے گی، یہ ہے تیری جنت، یہ تیرا مقام اس کے اندر.
داخل ہو جا. اور وہی جو شقی ہے, جس کے شکاوت, جس نے جو ہے اللہ کے کہے مطابق زندگی نہیں گزاری, بدبختی کی, اس کے سامنے جہنم کو کھینچ کے لائے گا, لائے جائے گا اور کہے گا جا اس میں داخل ہو جا, یہ تیرا ٹھکانہ. تو شقی کا ٹھکانہ جہنم ہے اور سعادت والے کا ٹھکانہ جنت ہے. تو یہ ہے کہ انسان تو عبادت جو ہے وہ عبادت کس کے لیے کرے؟ اللہ کے لیے کرے. صرف رمضان کو اس کو مخصوص نہ کرے, پیسوں کے لیے عبادت کو نہ چھوڑے, مال کے لیے عبادت کو وہ نہ چھوڑے, اور ہم نے اس کو دنیا کے اندر اس کو نہ بھلا دے, اور اولاد کے پیچھے رات اور دن ایک کرتا کیا قرآن کے لیے نہیں کر سکتا, کیا عبادت کے لیے نہیں کر سکتا؟ تو دنیا میں تمام وہ معاملہ کرتا ہے, بیوی کے لیے, کیا بھائی خوبصورت بیوی کے, اللہ کے احکام اس کے لیے چھوڑ دیتا ہے, تو اس کے لیے وہ سارے کچھ کرتا ہے. تو یہ ہے کہ یہاں پر اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو روز قیامت کیا کہا جائے گا کہ تو نے دنیا کے اندر سب کچھ مال کے لیے کیا, اولاد کے لیے کیا, اولاد کے لیے رات اور دن تین نے ایک کر دیا, بیوی کے لیے تین نے کام کیا, اب لاؤ اس کو اور لا کر کھڑا کرو میرے سامنے, اور اللہ کے سامنے اس کو کھڑا کیا جائے گا, تب کیا حال ہوگا, کیا جواب دیں گے کہ تم کو بھیجا کائی کے لیے تھا, تم کو میری عبادت کرنے کے لیے بھیجا تھا, تم نے کیا کیا دنیا میں جا کر؟ سوچنے کی بات ہے کہ ہم سوچیں کہ وہ جب اس کے سامنے جب ہم کھڑے ہو جائیں گے تو کیا ہوگا. تو شقی نہ بنو, سعید بنو, سعید بنو, شہادت والے بن جائیں. تو بس قسمتی وہ ہے جس نے رمضان کے اندر جس نے رمضان پایا اور پھر اس کے بعد جو ہے اس طرح سے اتار کر پھینک دیا جس طرح سے ہم نے کل کے کپڑے آج اتار کر پھینک دیے اور نئے کپڑے پہن کر آ گئے. کیوں بھائی؟ رمضان تھا, وہ رمضان کے کپڑے اتار کے پھینک دیا, رمضان کو ہم اس طرح اتار کر نہ پھینکتے کہ گویا ہم نے جیسے کپڑے کو بدل لیا اور اس کی عبادت کو چھوڑ دے. تو ہدایت کی ناقدری نہ کرے, ذکر کو چھوڑ دینا, نمازوں کو چھوڑ دینا, نوافلوں کو چھوڑ دینا, اور قرآن کو اپنی وہی روش کو اختیار کر لینا گویا کہ ہم نے رمضان کے مقصد کو نہیں پایا. تو رحمت دی, برکت دی, مغفرت دی, تو ان کے کیوں ٹھکرانا ہے؟ یہ سب اللہ نے ہم کو عطا کیا. اور اللہ کو اولائک ہم اللعنۃ اللہم لہم سدار, کہ ان اللہ اور ان پر اللہ کی لعنت ہے, جن کے لیے برا ٹھکانہ ہے جو ہدایت آنے کے بعد جو ہے اپنے دل کے اندر شکاوت اختیار کرتے ہیں اور وہی پھر ان کی روش اور وہی ان کا روٹین ہو جاتا ہے. تو رمضان جیسی کیفیت اگر ہم دیکھیں, کہ اہم سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے بات تو صحیح ہے لیکن ہم کیا کریں, رمضان جیسی کیفیت ہمارے دل کے اندر سے آتی نہیں ہے. رمضان میں جس طرح چاند دکھا ہم دوڑتے عبادت کی طرف, ویسے ہم نہیں دوڑ پاتے. تو یہ ہوتا نہیں, کیوں ہوتا ہے؟ ایک اہم سوال ہے کہ رمضان جیسی کیفیت ہمارے پاس میں کیوں نہیں ہوتی, رمضان جیسے معاملات ہمارے کیوں نہیں ہوتے. تو یہ رمضان جیسی کیفیت اگر نہیں رہی تو رہنا چاہیے. تو انسان سوچتا ہے کہ اگر ایسا ہی رہے تو ہم سال بھر عبادت کیوں نہ کریں, لیکن ایسا نہیں رہتا. تو کون سی چیز ہے اس کے اپنانے کے بعد کہ ہمارے اندر وہی کیفیت آ جائے جو رمضان کے اندر ہوتی ہے اور ہمارے اندر مزاج بھی وہی رہے, اور رمضان کے اندر جس طرح سے ویسا میرا ہمیشہ معاملہ رہے. تو وہی ڈر, وہی تقویٰ, وہی ہر چیز اس مہینے کے اندر جو تھی وہ جو ہے آ جائے, تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے. وہی معاملات اللہ کی عبادت وہی ہے, اس کا ذکر وہی ہے, وہ نمازیں وہی ہے, صرف جو صرف اس کے اندر جو ایک نام جو روزہ تھا جو فرض تھا اور یہ بعد میں جا کر نفیل ہو جاتا ہے. باقی رمضان اور غیر رمضان کوئی فرق نہیں ہوتا ہے, صرف وہ روزہ ہے جو نفل ہو جاتا ہے, آپ نفل بنا کر اس کو رکھ سکتے ہیں اور اس کے اندر وہ فرض ہوتا ہے. باقی تمام کی تمام عبادتیں رمضان کے بعد میں بھی وہی رہتی ہے اور یہ روزہ جو نفل بنتا ہے. تو آدمی چاہ کر بھی ویسی کیفیت نہیں آ سکتا. تو اس کا نسخہ کیا ہے کہ انسان جو رمضان جیسی کیفیت اس کے اندر آ جائے, رمضان جیسی کیفیت آ جائے, نسخہ کیا ہے, ریمیڈی کیا ہے, اس کا علاج کیا ہے؟ تو اس کا علاج کیا ہے, کیوں ہم ویسا نہیں کر پاتے, رمضان جیسی حالت ہماری کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارا مزاج وہی رکھنا جیسے رمضان جیسا رکھنا ہے. تو ہم کو کیا کرنا ہے, کلام اللہ, اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو, روز جینا اس کی تلاوت ہم کو کرنا ہے, روز اس کے تعلق سے ہم کو پڑھنا ہے. تو وہی کیفیت ہماری رہنے والی ہے جو رمضان کے اندر کیفیت رہنے والی ہے. ہم یہ ایک کرتے ہیں کہ ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں, اس کی کتاب کی طرف نہیں جاتے, اس کو ہم پڑھتے نہیں ہیں. تو آپ کو واقعی یہ کیفیت چاہیے کہ رمضان جیسے کیفیت ہو, ویسی عبادتیں کرے, تو اس کی کتاب کو روز دھیان دیکھیں, روز کم سے کم ایک رکوع اس کو پڑھنا ہے, اس کو سمجھنا ہے, تو ہماری رمضان جیسی کیفیت ہوگی, ہمارا پورا سال جو ہے ویسا ہو جائے گا. تو یہ جو کتاب کیا ہے, یہ کتاب ایک واحد کتاب ہے جو دلوں کو زندہ رکھتی ہے, دلوں کو زندہ رکھنے والی واحد کتاب ہے. یہ کتاب وہ ہے جن کے دل مردہ ہو جاتے ہیں ان کو وہ زندہ کر دیتی ہے. تو اس کتاب کو مضبوطی سے تھامنا ہے, تبھی جا کے وہ کیفیت آئے گی. تو پڑھو, اس کو پڑھو, پڑھنا نہیں آتا سیکھو. سب سے پہلا فرض یہ کیا گیا ہے, اقرا, پڑھ اپنے رب کے نام سے, سب سے پہلا فرض ہے. تو ہم کو اس کو پڑھنا ہے تو سیکھیں اس کو, اور کوئی دلیل نہیں دے سکتے, ہم کوئی دلیل نہیں دے سکتے اللہ کو روز قیامت کے نہیں پڑھنا آتا تھا کہ اللہ ہم پڑھ نہیں سکے,
और आज के दौर में तो हम दलील दे भी नहीं सकते। अल्लाह ने कुरान में सूरह तौबा में फरमाया कि ईमान लाने के बाद तुमने कुफ्र किया और मेरे सामने माजरते बयान ना करो, हट जाओ मेरे सामने से, वजह का कारण बयान ना करो, एक्सक्यूज मत दो मुझे कि हमने ये ऐसा हो गया था, फला हो गया था, ये मेरे सामने पेश ना करो। सख्त बात अल्लाह ने कही कि मेरे सामने दलील नहीं बनाओ तुम किसी चीज को, क्योंकि तुम्हें हिम्मत थी, तुम्हें ताकत थी, तुम्हारे पास वक्त था, लेकिन तुमने नहीं दिया। हमने तो सब दिया था तुमको, तुमको आंखें दी थी, अंधे नहीं थे तुम, अंधे भी आफिज होते हैं दुनिया के अंदर और हजारों, तो हमने तुमको दिया, आपको हुज्जत नहीं है, अब तुम हुज्जत पेश हमारे सामने नहीं कर सकते। तो ये जो है वो मेरा कलाम तेरे पास था, लेकिन उसको पढ़ने के लिए तेरे पास 10 मिनट नहीं थे, क्यों? तूने हकीर समझा था उसको, इसलिए तो घर में उसको उठाता नहीं था, तूने हकीर जाना उसको, जैसे हकीर इंसान जानता है ना, पेपर पढ़ा है घर के अंदर, कोई क्या उस बार बार उठाकर देखता है, एक बार पढ़ लिया बार बार कोई वापस पढ़ता है रिपीट में, तो वो यही कि तूने तेरे घर में उसको रखा था, तेरे दरवाजे के ऊपर उसको रखा, और तूने हकीर जाना उसको, तेने हकीर जाना, तो इस वजह से तो आज हम तुम्हारे सामने कोई हुज्जत पेश ना करेंगे, तो एक वक्त नहीं मिला। और ये अल्लाह जो सवाल करेगा तो हम क्या करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको क्या एक्सक्यूज देंगे? हर चीज तो हमने सीखी दुनिया के अंदर। अफलाया तदब्बुरन अल कुराना, क्या तुम्हारे दिल के ताले लगे हुए, तुम्हारे दिल पर कुफ्र पड़ गए, क्या तुमको समझ में नहीं आता, क्या तुमको समझ में नहीं आता है कि ताले पड़ गए तुम्हारे दिल पर? और जो है नबी, और ये हुक्म किसको, नबी को हुक्म दिया अल्लाह ने कुरान के अंदर कि नबी हमने आपके तरफ जो कुरान को उतारा है उसकी आप तिलावत कीजिए। तो हम सोचे हमारे लिए जिनके ऊपर कुरान उतर रहा है अल्लाह, उनको कहता है कि अल्लाह नबी तिलावत कीजिए आप इसकी, उन पर फर्ज है, उन पर तिलावत करना फर्ज है, तो हमारे एतबार से क्या हम उसको पढ़ेंगे? जब इसको पढ़ेंगे तो नमाज के अंदर, तो नमाज हमारी पढ़ी नहीं जाती। आज हम नमाज क्या करते हैं, पढ़ते हैं भाई, कहाँ जाए नमाज पढ़ने, नमाज पढ़ने, क्यों? क्योंकि हम पढ़ रहे हैं नमाज, नमाज पढ़ी नहीं जाती है कुरान के अंदर, अल्लाह ने नहीं कहा कि नमाज पढ़ी जाए, नमाज को किया गया कि कायम करो नमाज। तो कायम कब होगी? जब कुरान को हम समझेंगे, हमको जब मालूम होगा कि हम वाकई इसमें पढ़ क्या रहे, तब तो जाके तो वो कायम होगी, तब जाके वो अदा होगी। इसलिए हम खुद इसका इस्तेमाल करते हैं, नहीं नमाज पढ़ के आ रहा हूँ, नमाज पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, क्यों? वाकई हम पढ़ रहे हैं, क्योंकि कैफियत हमारे पास में नहीं कि पढ़ क्या रहे हैं उसके अंदर। तो नमाज को असल कायम करना है, उस मकसद उसका कायम करना है, ना कि उसको जो है पढ़ना है। तो आज अगर हम देखते हैं क्यों हमारे अंदर ये चीजें, क्योंकि नमाज हम वैसे नहीं पढ़ते, उसको अदा नहीं करते, कायम नहीं करते, तो फिर क्या होता है, वो हमारा कंट्रोल, हमारे दिल पर हमारा कंट्रोल नहीं रहता। और आज हमारी नमाज के अंदर क्यों, क्योंकि नमाज का मकसद क्या है, कुरान अल्लाह ने क्या बयान किया, नमाज का मकसद नमाज तुमको फहश और बुरे कामों से रोकती, क्यों नहीं रोकती है नमाज हमको, क्यों बाकी रोकती क्यों नहीं, जब अल्लाह ने कहा तो रोकनी चाहिए हमको ये नमाज, बुराई से हमको रोकनी चाहिए, ये झूठ से हमको नहीं रोकती, ये गिबत से हमको नहीं रोकती, ये हसद जलन से हमको नहीं रोकती, जबकि इसको रोकना चाहिए। और ये आदमी क्यों नहीं रोकती, तो ये बद अखलाकी से हमको नहीं रोकती है, हम जो रमजान के अंदर तक बद अखलाकी करते हैं, क्यों नहीं रोका इसने नमाज ने, क्यों? क्योंकि सीरत ऐसी हमारी नहीं बनती, जबकि अल्लाह कहता है कि ये तो बुराई से रोकती है, इंसान को तब्दील कर देती, तब्दीली नहीं आ रही, यानी कि क्या, नाउज बिल्ला की अल्लाह की बात झूठी है कि हम झूठे हैं, वाकई हम झूठे हैं, क्योंकि हमारे अंदर ये तब्दीली नहीं आती, नमाज पढ़ने के बाद भी तब्दीली नहीं आती, तो हमको सोचने की इस पे जरूरत है। तो हम जो है नमाजी जो है, हम कमाजी ज्यादा हैं, लेकिन नमाजी हम कम, हम जो है कमाजी ज्यादा हैं, तो इसको अदा नहीं करते, वो बस ये क्या है, बस ये उठक बैठक है, क्यों? क्योंकि सिर्फ वही है, तो उठक बैठक के अलावा क्या, ये नमाज सिर्फ उठक बैठक है, क्यों? नमाज तो दिल को, दिल से पढ़ी जाती है, कल्ब से पढ़ी जाती है, कि उसके अंदर आना चाहिए, उसके अंदर आना चाहिए, और जो उसके अंदर ताशीर पैदा होनी चाहिए, तभी तो हमको मालूम पड़ेगा। हमें क्या मालूम, वल असल लिसान अल अफी खुसर, हमें क्या पता, हमने तो पढ़कर निकल के सबसे छोटा जल्दी जाना है, यही पढ़ना, फिर ना तेना पढ़ना, हमें क्या मालूम इसका माना क्या है, इसके तकाजे क्या है, इसकी तफसीर क्या है। तो कम से कम इतना तो जो हम पढ़ रहे हैं पूरा रब्बिल फलक नास हम पढ़ ले उसको, लेकिन हमको मालूम नहीं कि उसका माना क्या है। तो फिर क्या होगा कि वो यही होता है कि बस फिर वो हमको वाकई में हम पढ़ रहे हैं उसको अदा नहीं कर रहे, तो कायम उसको हम इस तरह करना है। और फिर ये उठना बैठना नहीं तो क्या है, फिर ये ऐसी नमाज हमको कहाँ से जो हमको बुराई से रोकेगी, ऐसी नमाज कहाँ से हमको गिबत से रोकेगी, ऐसी नमाज हमको कहाँ से हसद से रोकेगी। तो नमाज को कायम करना है, और ये जो कुरान जो हिदायत है और इस पर हमको गौर फिक्र करना है, और नमाज में यही तो होता है, यही तो पढ़ना है, जब इसको पढ़ेंगे तब जाके नमाज में कैफियत बनेगी। असल जो है कुरान को हमको मजबूती से थामना है। तो कलामुल्लाह को मजबूती से पकड़ लिया जिसने, तो उसके बाद में इसकी बेइज्जती ना करे, इसको जो इसकी हिफाजत करे, उसको इज्जत दे और जो इसकी हिफाजत करे। तो अल्लाह से हया हमको करना है, ये जिंदगी जो अल्लाह ने हमको दी है, तो
उसके अंदर, तो कम से कम इसके अंदर जो तफसीर पढ़े, तर्जुमे पढ़े इसके, और ये आज मौजूद है और छोटे छोटे एप्स आते हैं और आज के ऑडियो भी आज मौजूद है, तो कोई हुज्जत नहीं है आपके पास, आपको इसको जो अदा करना है। तो जिंदगी फिर अल्लाह, क्योंकि हमने तो इसके मकसद को पामाल कर देंगे, और रोज़े क़यामत अल्लाह ने हमसे पूछ लिया, और जिंदगी के तमाम कामों के लिए तुमको वक्त था लेकिन कुरान के लिए तुम्हारे पास में वक्त नहीं था, तो इसको फिर समझे। तो हम मुसलमान किस मुंह से, हम मुसलमान हैं, फिर हम किस मुंह से मुसलमान हैं? ये सिर्फ कहने के लिए मुसलमान है, राशन कार्ड के मुसलमान कि हम जिसकी कैफियत नहीं जानते। तो ये है कि आज यही वजह है, क्यों? क्योंकि हम सिर्फ क्या हो गए, रमजानी बन गए। क्या बन गए? रमजानी। इसलिए कोई बहुत कहते हैं कि भाई ये जाते हैं, भाई ये रमजान, रमजानी चाचा। क्यों? बस रमजानी में जाते हैं, रमजानी भाई, क्योंकि बस रमजानी में आते हैं, तो हम रमजानी, तो रमजानी ना बने हम, हम रमजानी ना बने हम, इसकी जो इसको समझे इस चीजों को। तो रमजानी, रमजानी, अब आदमी रमजानी होता है उसको लाख नसीहत करो, लाख बयानात सुन ले, पूरे रमजान वो सुन ले, लेकिन कोई नसीहत नहीं पकड़ता। क्यों? नसीहत ही नहीं आती। क्यों? तो रमजानी है ना भाई, उसको समझ में नहीं आएगा चाहे कितनी उसको जो समझाया जाए। क्यों? क्योंकि तब्दीली नहीं होती। क्यों? उसके दिल में सकावत घुस गई है, शकी हो गया, उसका कल्ब शकी हो गया है और उसके अंदर तंगी आ गई है, तो वो नहीं सुनता। तो हिदायत को ना छोड़े, हिदायत की ना कदरी जो ना करें, और हिदायत को जो छोड़ता है ना, वो इतनी बुरी मौत मरता है, इतनी बुरी मौत मरता है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23 आयत नंबर 99 के अंदर अल्लाह इसके ताल्लुक से फरमाता है कि जब इंसान को मौत आती है ना, उसको मौत आती, फरिश्ते उसकी रूह खींचने जब पहुंचते हैं, तो वो क्या कहता है कि कल्ला रब्बा बिरजुउन, कि वो कहता है कि मुझे अल्लाह वापस लौटा दे, तू मेरी रूह को ना निकाल, वापस लौटा दे। क्यों लौटा दे? ली अल्ली आमलु सालिहन फीमा तरत्तु कल्ला, कि ताकि मैं नेक अमल करूं, अच्छे अमल करूं, वापस से तू मेरी रूह को लौटा दे, ताकि मैं नेक अमल करके आऊं। तो वो जो है वापस वो करता, तो इन्नल्लाह कलिमतुन हुवा काहिल हुआ, अल्लाह कहते तेरी बकवास है, ये तेरी बकवास है, तू मुंह से कहता रहा, हर बार कहता रहा इस रमजान से देखो क्या तब्दीली लाऊंगा, पांच वक्त की नमाज पढ़ूंगा, इस जुम्मे से देखो कैसा पढ़ूंगा, इस रमजान से ये चीजों को छोड़ दूंगा, लेकिन तू कहता रहा, तब तू बकवास ना कर, वक्त हो गया तेरा, चलो अब तुझे बकवास करने की जरूरत नहीं। क्यों? तू करता रहा, तू बार बार पूरी जिंदगी ये बकवास करता रहा कि अब से कल से कल से, लेकिन वो कभी नहीं आता, वो कभी नहीं आता है। तो अब क्या है कि अब जो इन्ना कलिमतु कलिमतुन हुआ काहिल हुआ, कि तेरी बकवास तू ना कर, हम तेरे को छोड़ने वाले नहीं है। वमिन वराहिम वरज़कू इला योमिल यबसून, कि तू जो अब पड़ा रहे अजाब के अंदर, कब तक? कयामत तक, जब तक कयामत कायम नहीं हो जाती, उसके बाद फिर तेरे को उठाया जाएगा, इसके अंदर जो है तू पड़ा रहे। तो अल्लाह पूछेगा तो उसके बाद कि मेरी आयतें आई तुम्हारे पास में, क्या निशानियां नहीं दी? मेरी आयत तुम्हारे पास में नहीं आई थी? हिदायत तुमने क्यों हासिल नहीं की? और अगर ये जो है उसके बाद जहन्नम में क्या कहेंगे? उसके बाद जहन्नम में कहेंगे कि अल्लाह मेरे ऊपर शकावत छा गई। क्या छा गई थी? जिसकी हम बात कर रहे हैं कि अल्लाह मेरे ऊपर शकावत छा गई थी। क्या छा गई थी? ये बदबख्ती आ गई थी। कालू रब्बना गलबतन अलैना शिकवतूना, के मेरी गलती थी, मेरी गुमराही के मेरे ऊपर शकावत छा गई थी। तो रब्बना आखिर, रब्बना अखरिजीना मिन्हा, और फिर कहेगा ये मेरे रब, बस एक बार निजात दे दे, बस एक बार निजात दे दे, और एक बार मुझे मौका दे दे, और फिर उसके बाद में हम ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन इसके अंदर इतनी वापसी नहीं, एक बार बुलाने के बाद उसकी वापसी नहीं है, तो उसके बाद वापसी नहीं होने वाली है। तो उसके बाद जो वही कुछ, क्योंकि अल्लाह जानता है ना, वापिस वही कुछ करने लगेगा, फिर भूल जाएगा, वापिस भेजेंगे और फिर भूल जाएगा, वही कुछ करेगा, वही ये करने वाला। तो अल्लाह क्या कहेगा? कल्ला एक सहूफी हा वाला, तू कल्ली मुना, के बदबक हट जा यहाँ से, मैं तेरे से बात भी नहीं करना चाहता, पड़ा रहे यहाँ पर जहन्नम के अंदर, अब तू मेरे से बात भी ना कर। अब जो इससे उसका रब बात ना करे, जिसके भरोसे वहां पर गया है, तो उसका क्या हाल है? और वो नबी कहाँ से उसकी सिफारिश करेंगे? क्यों? तुमको हिदायत दी थी हमने, हमारी आयतों को छुटलाए थे, उस पर गौर फिकर तू नहीं करता है। ओ तो बताओ अब यहाँ, और फिर अल्लाह क्या फरमाता, आ गया, बताओ तुम दुनिया में कितने दिन रहे दुनिया के अंदर? कुरान में खुद अल्लाह ने नकल किया उसको, कि हम पूछेंगे उससे तो कहेगा बस एक दिन, या दिन का एक हिस्सा रहे, इससे ज्यादा हम कुछ नहीं रहे, कुछ एक असर का वक्त था, इतना हम वहां पर रहे दुनिया के अंदर। यहाँ इसको लग रही है ना लंबी जिंदगी, और इतनी तवील जिंदगी, 100 साल जी गया, 70 साल जी गया, वहां जब पूछेगा ना रब, तो उसको लगेगा अरे वो तो एक आराफ की जिंदगी जो इतनी गुजार के आया, तो तवील जिंदगी जो बाकी है उसके सामने क्या है, दुनिया के अंदर उसको जिंदगी दी,
जिसकी वजह से ये दोनों चीजें बना सकता है, जन्नत भी बना सकता है, दोजख भी बना सकता है। तो वहाँ उससे अल्लाह पूछेगा कि क्या, तो आज हम देखते हैं ना सालों जीने की तमन्ना रखने वाले, यानी बड़ी जिंदगी पड़ी है भाई, इबादत कर लेंगे, कहाँ तुम जवानी के अंदर इबादत हमसे करवा रहे हो, तुम जवानी के अंदर हमसे करवाते हो। तो जिसको ये लगता है ना बड़ी लंबी जिंदगी, तो उससे पूछेगा कितना वक्त गुजारा, तो कहेगा कि हाँ बस एक थोड़ा सा वक्त, एक अर्ज से एक थोड़ा सा लम्हा था दिन का हमने वो गुजारा है। अब हसीब तुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, क्या तुमने ये गुमान कर रखा है कि हमने तुमको इसे बेकारी पैदा कर दिया है, कि तुमको सिर्फ खाने सोने के लिए पैदा कर दिया है, सिर्फ कमाने के लिए पैदा कर दिया था, क्या तुम ये गुमान करते हो? तो अल्लाह ने क्या फरमाया कि तुम गुमान करते हो, तो क्या तुमको ऐसा बेकार पैदा करे कि हम खेलने के लिए, हमें खेलना होता तो हम बहुत सारी चीजें बना लेते, तुमको बनाना जरूरी था, हमने इसलिए तुमको पैदा नहीं किया है। और जो है ये हम क्या इसको मजाक समझते हैं, इनको इसको मजाक समझते हैं, क्या अरे सुनाया जाता तो हम सुन लेते हैं, ठीक है कोई ऐसी बात नहीं है, ये तो क्या है कि इनका काम होता है बोलने का, मुगरीरे का काम क्या है भाई, बोलने का काम, हमारा काम क्या सुनने का, इस कान से सुनना इस कान से निकालने का, यही काम है। इसलिए हमको ये नींद आ जाती है, क्यों, कुरान पढ़ा जा रहा है, अल्लाह की कसम जिसको नींद आती है उसने हिदायत को ठुकराया है। जो आदमी आज भी सो रहा है, जो आदमी आज भी सो रहे हैं, क्यों, क्योंकि उनको मालूम ही नहीं किताब क्या है, अल्लाह का कलाम पढ़ाया जा रहा है, उनको नींद आ रही। कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि जो हम हमारी जो हम आयतें सुनाई जाती है उनके दिल लरस जाते हैं, हमारे जिक्र से उनके दिल डर जाते हैं, लेकिन हम क्या होता है कितना ही कुरान सुनाओ कान में सुनाओ हमको नींद आ जाती है, कैसे आ जाती है, हमको फिक्र ही नहीं है। तो ये शकी नहीं है तो क्या है, ये शकावत नहीं है तो क्या है, कहां से उसके अंदर सादत आएगी, कहां से अल्लाह उसको हिदायत देगा, जो वो आकर इसके अंदर भी सो जाते हैं, खुदबों के अंदर सो जाते हैं, अल्लाह के जिक्र के अंदर सो जाते हैं। तो अल्लाह की कसम उसने जो हिदायत को ठुकराया है जो आदमी इसकी नाकदरी करता है। तो अल्लाह यहाँ पर कुरान में जब फरमा रहा है कि वह अल्लाहुम्मा अलैना व तरजून, क्या तुम हमारी तरफ लौटाए नहीं जाओगे, कहाँ जाओगे तुम, कहाँ पर भाग के जाओगे, अगर तुम में ताकत है क्या तुम चले जाओ, तो भाग जाओ इस जमीन और आसमान से, तुम भाग सकते, तुम में ताकत नहीं, तुम नहीं भाग सकते। तो क्या ये आयतें हमको झिझोड़ती नहीं है, क्या हम इसको पढ़ते हैं तो हमको समझ में नहीं आती, क्यों नहीं आती, क्या हमारे दिल के अंदर सकावत घुस गई है? तो हाँ अगर हम खुद पढ़ेंगे, ये तो एक आयत मैं आपको बता रहा हूँ कि आप खुद पढ़ेंगे तो आपको इतनी उसके अंदर आयतें, हजारों आयतें, ऐसी कई आयतें, क्या ये हमारे दिल को बदलने के लिए काफी नहीं, क्या हमको दिल को नहीं बदलेगी, तो हमारे दिल को बदल सकती है। तो जहाँ जो कुरान के अंदर, तो कुरान की हम जो है बेरुमती ना करें, इसको जिक्र, इसको सिर्फ, फिर तमाम की तमाम इबादत का जो भी आप दुनिया में आपको रहना है करना है और उसको आपको मुकम्मल जो जैसे शरीयत बताती वैसे चलना है, तो कुरान को मजबूती से आपने थाम लिया तो तमाम आपकी जिंदगी वैसी गुजर जाएगी जैसा जो रब चाहता है। तो जहाँ इसके अंदर वही सुनाई गई तो वहीं अल्लाह ने खुशखबरियाँ भी इसके अंदर सुनाई है। और क्या क्या खुशखबरी अल्लाह ने नहीं सुनाई, अल्लाह ने सूरह रहमान के अंदर फरमाया वा लिमन खाफा मकाम रब्बी जन्नतान, ये उनके लिए जो हमारे कहे मुताबिक जिंदगी गुजारी उनके लिए एक नहीं दो दो जन्नत है, जन्नतान, हम दो जन्नतें देंगे। और एक जन्नत क्या है, एक जन्नत जो आखिरी आदमी को मिलनी है वो इस जमीन से सात गुना बड़ी है, और हम सोच सकते हैं कि जो पहले पहुंचा तो उसके लिए क्या है। तो तमाम अल्लाह ने वहां पर जो है वो दरख्त जो वहां पर अल्लाह ने खुद अपने हाथों से लगाए हैं, अपने जो रब है दुनिया का वो जो दरख्त अपने हाथों से लगाया है, और वहां पर दरख्त के साए कितने हैं, वो साए इतने हैं कि एक बंदा उसके अंदर छांव से अगर निकलना चाहे, तने से चले के इसके छांव से बाहर हो जाऊं उसके साए से 500 साल लग जाएंगे उसको जाकर दौड़ते दौड़ते, ये सिर्फ अल्लाह ने इसको दरख्त लगाए, 500 साल की मुसाफत है उसके साए को पार करने के लिए, ऐसे छांवदार उसने वो लगाए। तो रास्ते और दोनों तरफ जो सूखे मेवे, एक साइड गीले मेवे, ऐसे रास्ते उसने जन्नत के लगाए हैं, और फर्श उसके उस पर तकिए बिछाए, उसके अंदर रेशम के जो उसने अस्तर लगाए, सिर्फ नीचे बिछाने का होता है ना अस्तर, उसी अस्तर उसने रेशम के उसके अंदर लगाए हैं, और जो उबलते चश्मे हैं और महलात है उसके अंदर मोती है याकूत है, ये सब चीजें बल्कि जिस दुनिया के अंदर जिसको आदमी समझता ना क्या कि भाई केसर सबसे महंगा होता है इस्तेमाल करता है, एक दो दिन का बिगड़ ना जाए, उसका तो गारा है वहां पर जो हमारे पैरों के द्वारा पैरों से रूंदा जाएगा। तो ये तमाम नेमतें उसने वहां पर रखी है, तो ये सब वहां पर किसके लिए कि जो अपने रब के कहे मुताबिक जिंदगी गुजारता है, जो जिसमें सआदत है, जिसके अंदर सकावत नहीं है, जिसके शकी दिल नहीं है। तो अल्लाह ने और भी कई जगह कुरान में फरमाया कि एहसान का बदला क्या कि वह हल वल जजाउल एहसानी इल्ल एहसान, एहसान का बदला क्या है कि तुमने मेरे साथ में एहसान किया, तो एहसान का बदला सिर्फ और सिर्फ एहसान, और उसका एहसान क्या है, हम उसके साथ क्या एहसान करेंगे, वो हमसे कहता है छोटा एहसान और हमको एक इतना बड़ा वो जो है सारी चीजों को हमको देगा। तो उसकी रहमतें बरकतें सआदत को वो खूब निशावर हम पर जो है कर देगा, बल्कि इस सब करने के बाद में भी हमको क्या करेगा, हमको उसका दीदार कराएगा। और जन्नत की सबसे अजीब नेमत है, इसको मामूली समझते हैं, सुनते कितने बार अल्लाह का दीदार, अल्लाह का दीदार, जानते नहीं है ना, क्यों नहीं जानते, कुरान को हम पढ़ते ही नहीं, गौर फिक्र करते ही नहीं, गौर करेंगे तो मालूम पड़ेगा दीदार इलाही क्या है,
कि दीदार इलाही है क्या असल चीज, तो हम उसको गौर फिक्र करेंगे तो हमको मालूम पड़ेगी। तो ये जो है अब रमजान ये चला गया, लेकिन हमको ये पैगाम दे गया। क्या पैगाम दे गया? कि सईद बनो, शकी ना बनो, खुशकिस्मत बनो, बदकिस्मत तुम ना बनो। तो ये बदबख्ती हमारे जो हमारे पास में नहीं आए, तो घर आई, अगर हमने इस रमजान के बाद में उसको मुकम्मल नहीं किया, जो रमजान की कैफियत थी वो इबादतों को हमने जारी और जारी नहीं रखा, वापिस नहीं किया, तो गोया इस तरह से हो गया कि हमारे पास पोस्टमैन मनी ऑर्डर लेकर आया और हमने कह दिया भाई जा लात मार के उसको भगा दिया, नहीं चाहिए तेरा। तो घर आई दौलत तो ये जो ठुकराने के मानिद होगा। तो हिदायत जो है ये एहसान है, और अल्लाह ने हम पर एहसान किया तो हम भी उसकी नाकदरी ना करें और हम मुझे उसको एहसान करें और एहसान का बदला एहसान से चुकाएं और अल्लाह को दे। उसके बाद ये हमारा रमजान फिर वैसा नहीं गुजरेगा जैसा ये हर साल जो है गुजरता है। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि जो और सुना गया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हमारे रमजान की इबादतों को और हमारे रोजों को, हमारी जकातों को, अल्लाह की राह में जो हमने खर्च किया, हमारे फितरों को, तो तमाम जो कुछ हमने अल्लाह की राह में किया अल्लाह उसको कबूल फरमाए, हमारी रातों की इबादतों को और हमने जो जागा ले कदर के अंदर अल्लाह उसको कबूल फरमाए, और अल्लाह हमको पूरे साल में इस इबादत को करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, और अल्लाह मुसलमानों के खून की हिफाजत फरमाए, और अल्लाह जो मुसलमानों के बच्चों की हिफाजत फरमाए, अल्लाह उनकी औरतों की हिफाजत फरमाए, और जो है अल्लाह घरों हमारे घरों को एक दीनी घर बना दे, और अल्लाह जो इसमें कामयाब अता फरमाए, हमको सुन्नत पे चलने वाला बनाए, हमको कुरान को समझने वाला बनाए, उस पर अमल करने वाला बनाए, और जहाँ जो है कई मुसलमान मुसीबत जंग और तकलीफ में अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, और जो दुश्मन हमारे खिलाफ जो साजिश रखते हैं अल्लाह उनकी साजिश को नाकामयाब करे और उनके इरादों को नेस्तो नाबूद करे, और मुसलमान के अंदर जो आपसी इख्तलाफ है अल्लाह उस इख्तलाफ को खात्मा फरमा दे, उनकी सुलाई सफाई करवा दे, और जो है जो लोग अल्लाह जो शिर्क और के अंदर जो लोग मुलविस हैं अल्लाह उनको हिदायत अता फरमा दे, अल्लाह जो भूखों को अपने फजल से खाना अता करवा दे, अल्लाह अपने रहमत से जो है नंगों को कपड़े पहनवा दे, और अल्लाह जो है तमाम के तमाम लोगों की मगफिरत अता फरमा दे, और अल्लाह हम करी तोबा को कबूल फरमा ले, वो जो तोबा में जो तीजे रुकावट है अल्लाह उसको दूर फरमा के हमारी तोबा को कबूल फरमा ले, और रमजान में जो अल्लाह तुमने जिस तरह हमको कायम दायम रखा, हमको 11 महीने भी अल्लाह पूरी से कायम दायम रखने की तौफीक अता फरमा, हमको तौहीद पर कायम फरमा, हमको कुरान पर कायम फरमा, हमको जो है सुन्नत पर जो है कायम फरमा, और हमको जब तक जिंदा रख अल्लाह, ईमान इस्लाम पे जिंदा रख।